दोस्तों, आपने अक्सर गर्मियों में छिपकलियों को दीवारों और फर्श पर रेंगते हुए देखा होगा। लेकिन सर्दियों में ये छिपकलियां आखिर चली कहाँ जाती हैं? आइए चलिए जानते हैं। दरअसल दोस्तों, छिपकली कोल्ड ब्लडेड होती हैं और सर्दियों में इनके बॉडी का टेम्परेचर काफ़ी कम हो जाता है। इसका मतलब है कि अपने शरीर की टेम्परेचर को कंट्रोल नहीं कर पाती हैं। इसके आसपास का एनवायरनमेंट इसके बॉडी का बहुत इफेक्ट करता है। इसलिए सर्दियाँ आते ही अपनी बॉडी को गर्म रखने के लिए दीवारों में बने होल्स में छिप जाती हैं।